shake from my bed to the floor. 5, 6, 7, 8. Will today be rough or will today be great? 9, 10, 11, 12. Lately I've been going through hell. 13, 14, 15, 16. Today's the day. Are you coming? Are you sick of being normal? I'm sick of being average. I'm sick of being. तो भाई लोग देख ही लिया, दूसरा झरना स्टार्ट हो गया हमने ये नहाना। अभी हाल के आए हैं और एक और झरना इसके बाद तो अभी धमाका लगने वाला। झरने पे झरना और हमारा जो और ये हमारा दूसरा भाई का नाम भाई नाम मनी चौहान और विवेक चौहान। यस ठीक है भाई आते चलो। एक सेकंड और धमाकेदार वाटरफॉल के बीच हम पहुंचने वाले हैं। ये देख भैया तो बहुत जल्दी बता रहा हूँ मैं अभी तो देखिए लेकिन अब इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात मैं बता रहा हूँ कि अब हर अभी तो ये हो गया बुधवार, इसके बाद से अगले महीने हर बुधवार को आपको मिलेगी एक नई वीडियो। और ये हम आज 2 तारीख को शूट कर रहे हैं, 2 अगस्त को। तो देखते हैं आगे का मजे आएंगे अब बहुत सारे। आगे हमारे और भाई लोग बैठे हैं, देखो अलग ही अपनी बाइक चल रही है उनकी फुल फोटोशूट। एक अपना भाई ये गाइडेंस पे चल ही रहा साथ में, पूरी चड्डी वड्डी आ रहा है अपनी जंगल में। मंगल वाला सीन तो यही कर रहा मंगल। अभी छोरियों को देख के देखेगा कि हाय हाय स्टार्ट। ओ बेटरी ओ ये आएगा गाना सोचे तब तेरी बारी। तो भाई अपने रिस्क पे जाना आता है ना तैरना। तो ये भाई यहाँ पे रोज का बंदा है, रोज आता है रोज करता है। हाँ भाई जाओ ये भाई अलग ही लगे चोरा चोरी वाली बाइक में कुछ नहीं ये नहीं बोले सरकार फ्री। Let's go, it's time to be the GOAT. It's time to enter God mode, man, let's get it going. I wanna be the greatest, energy is overflowing. I know I'm stoking the fire, my desire's taking over. Not tired, I'm inspired, rewired. I know just what is required. My brain knows how to decipher the messages, looking brighter. Already paid up the piper, my game is getting much tighter. I feel my body on fire. Now it's game time. All the practice to prepare for this main time. I could. एक नंबर। फिर मजा आया ना। तुम तो यार रोज मजे ले रहे हो यार। अरे कहाँ यार, हम भी कभी आते हैं। कभी आते हैं यार। एक नंबर देखते हो आप तुम लोग को। कौन सा फोन है ये? तो सैमसंग का है। अच्छा वो बीच में कैमरा है? नहीं 3 कैमरा वाला। अच्छी जब ये इतना खतरनाक कैमरा क्यों? क्या लुक बनाना है क्या? हाँ यार तो ये बनाओ ना, ये तो नहीं। वो भैया की बना ली ना, उसकी फटो तुम लोग कहाँ तक बना लिया? चलो बैठो, नीचे बैठो। बैठो अब करो, तुम्हारी भाषा में बात है। हमारी बात हम कर लेते ना। हमें नहीं पूछ लेते क्या भाई हुआ है क्या? ये मुंडाल दो। ये समझ आया अंडा मत दो। हाँ भाई आ गया मजा आ गया बिल्कुल भी। फिर बोले जय श्री राम। How it feels when you always seem to strike out. Cause I don't lose, no I win, I go all out. The air is filled up with suspicion.
spells. We've got our dreams we must have felt, and we know what we represent. So we'll keep fighting till the end, and we'll keep fighting till we win. Yeah, we'll keep fighting till the end, and we'll keep fighting till we win. तो फिर भाई साहब फिर से घूम फिर के हम वहीं आ गए जहाँ शुरू किया था। अब हो गई अपनी वीडियो खत्म। इसको देखना तो बिल्कुल लगा दिल लगा, ठीक है। ये बकचोदी करना फिर आया इसकी मस्त। देखो ये मार रही है मेरे को junapani, मेरे को डरा रही है। junapani भगोरा है ना तो। We're the resistance, they gon' be the one who's running. They can feel the storm, it's coming. They can hear the drum beat thumping off in the distance. We're the resistance, they gon' be